बन गया, 2 इधर खाली जगह में बना दीजिए। जी ठीक है, कर दें। और जो पुला का काम चल रहा है, जो पुला का काम चल रहा, जो सामान बचा सब लगा दीजिए इस पे। जी जी। और हिसाब मजदूरों का भी करना है, वो भी कर सरपंच जी। दीजिए इधर। वो मैं एक आदमी को मारने गया था, गलती से दूसरे को मार डाला। क्या रे, सुबह सुबह नशा करके आया क्या? कौन है रे तू? ये तो अपने ही गांव का लड़का है, बहुत बड़का नशेड़ी है, दिन भर तो नशे में रहता है। बताइए, छोड़िए, सब क्या सुनते हैं? सुना नहीं तूने? जा यहाँ से। मैंने सही में एक आदमी को मारा है, ये देख, अभी भी खून लगा है। किसको मारा तूने? वो अपने मास्टर जी है ना, गोपाल, यहीं गांव में रहते हैं, मतलब रहते थे, उनको। पुलिस को कॉल करो जल्दी। अरे आप लोग इतना घबरा क्यों रहे हैं? मैं कौन सा भाग रहा हूँ, यहीं तो बैठा हूँ। इनको चेक करो। यस सर। सर, लड़की की सांसें चल रही हैं। एम्बुलेंस जल्दी बुलाओ। राइट सर। जैन सर। क्या स्टेटस है त्रिपाठी? सर, एक टीम गई है ललित को अरेस्ट करने के लिए, और सर इस गांव के सरपंच सर हम लोगों की काफ़ी मदद की है। गुड। और सर इनके पड़ोस में सर एक बुढ़िया रहती है, उनका कहना है कि ललित पिछले 2-3 दिन से इनके घर की फील्डिंग कर रहा था, और उस औरत का ये भी कहना है कि मर्डर वाले दिन घर का दरवाजा खुला हुआ था। साला बहुत कुछ छुपा रहा है। जी सर। एक काम करो, जी सर। पांडे को फोन करके बोलो उसको उल्टा लटका के मारे। जी सर। सब सच उगल देगा। जी सर। जैन सर। जय हिंद सर। सर, केस मैं खुद हैंडल कर रहा हूं, इवनिंग तक आपको अपडेट करता हूं सर। सर त्रिपाठी। जी सर। केस मीडिया में बहुत हाईलाइट हो रहा है, एसपी सर का फोन आया था, हमें इस केस को जल्द से जल्द क्लोज करना पड़ेगा। गाड़ी निकालो। ओके सर। देख, हमारे ऊपर बहुत प्रेशर हो रहा है, जो सच है सब कुछ बोल दे, वरना एनकाउंटर कर दूंगा। बोल बोल। बोल सारे, बोल बोल। त्रिपाठी। कब से रब, कब से रब, कब से। पापा, मैं चलती हूँ, मुझे ट्यूशन के लिए लेट हो रहा है। हाँ, ओके बेटा, देख के जाना। हाँ, देखो, रोज रोज मेरा रास्ता रोकना छोड़ दो, वरना मैं अपने पापा को बता दूंगी। अच्छा, तो जा बोल दे अपने बाप को। क्या हुआ बेटा?
तुम रो क्यों रही हो? पापा पापा वो लड़का मुझे रोज तंग करता है, रोज रोज मेरा रास्ता रोक देता है। कौन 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 है वो? अपने गांव का है पापा, मुझे 2 दिन से परेशान कर रहा है। वो अभी है वहां पे? चल बेटा, चल मेरे साथ चल चल। यही है क्या बेटा? तुम रोज रोज मेरी बेटी को परेशान क्यों कर रहे हो? आज के बाद तुमने उसका रास्ता रोकने की कोशिश की तो मैं पुलिस में कंप्लेन कर दूंगा, समझे कि नहीं? चल बेटा। कौन है? साहब, मैं सीरी को बहुत प्यार करता था, लेकिन उसके बाप ने पूरे गांव के सामने बेइज्जती कर दिया, मार दिया साले को। बस इतनी सी बात के लिए तूने एक मासूम आदमी को मार डाला। एक बार भी नहीं सोचा कि आगे तेरा क्या होगा, हाँ? और उस बच्ची का। साले कुत्ते, तू कफ सिरप नहीं पी रहा था, सिरप तुझे पी रही थी। थोड़ा सा सिरप। कफ सिरप चाहिए ना? ले ले सिरप, ले ले। ये जो तू नशा कर रहा है ना, ये तेरा दिमाग को नहीं, तेरे अच्छे वक्त को पूरे वक्त में बदल दिया है। 60 साल है।